हेलो मिस्टर राजा साहब, आपको कोई याद कर रहा है। राजा जी, आपके बड़े भैया का फ़ोन आया है, प्लीज फ़ोन उठा लीजिए ना। मिस्टर राजा, प्लीज पिक अप द कॉल। शायद किसी को अर्जेंट बात करनी हो सकती है आपसे मिस्टर राजा। जरा सा टाइम निकाल कर अपना फ़ोन रिसीव कर लीजिए ना मिस्टर राजा जी। हेलो मिस्टर राजा, कहाँ हैं आप? क्या मेरी आवाज़ आपके कानों तक जा रही है जी? प्लीज़ फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए ना।